ठीक है। जी हाँ बहनों भाइयों, नमस्कार। बहनों भाइयों, जिस प्रकार आप हंसते हैं, हंसने के लिए दांत तंदुरुस्त चाहिए, उसके लिए बिना का टूथपेस्ट लगाइए और दांतों को चमकाइए, उसके साथ हंसते जाइए। लेकिन जो आपको किस्सा सुनाने जा रहा हूँ वो भी हंसने का है। तो वो हंसने का किस्सा 47 से लेकर देश आज़ाद का। आज़ादी मिली, आज़ादी में कई लोग जैसे नेहरू जी, अंग्रेज, गांधी जी, उनके पास घड़ी, गाड़ी, घोड़े, पक्के मकान, पक्की सड़कें। गरीबों के पास कच्चा मकान और कच्ची पगडंडी होती थी, न उनके पास साइकिल होती थी न कुछ भी। तो वो भी किसी प्रकार अपना टाइम पास कर रहे थे। सबसे पहले घड़ी का सवाल आता है, तो घड़ी में टाइम देख के हर आदमी बताता है इतना बजा। लेकिन गाँव के लोग 4 बजे मुर्गा बोलता है तो समझ जाते हैं कि मुर्गा बोला 4 बजे ही। तो 4 बजे मुर्गा बोलता है, मुर्गे के पीछे मुर्गी भाग रही है, मुर्गी के पीछे बिल्ली भाग रही है, बिल्ली के पीछे कुत्ता भाग रहा है, कुत्ते के पीछे गिलहरी चिल्ला रही है। 5 बज जाती है, एक अम्मा अपने घर में अपने बच्चे को उठाती है, पप्पू उठ, तेरे को स्कूल जाना है, पप्पू उठ, तेरे को स्कूल जाना है। तो चौथी बार वो लाइन में फंस जाती है औरतों की पानी भरने के लिए। तो उनके घर में जो मिट्टू रहता है वो सब सीख जाता है, बोलता है मिट्टू भी, तो मिट्टू जाएगा, इसलिए मैं उठा देता हूँ। तो फिर मिट्टू उठाता है। तो सबसे पहले 4 बजे मुर्गा बांग लगा रहा है, उसके बाद मुर्गी भाग रही, सब भाग रहे हैं। मुर्गी की आवाज़ सुन के मुर्गी भागी, कि मुर्गा पीछे जा रहा है तो उसके पीछे मुर्गी चिल्लाती है भागी। मुर्गी की आवाज़ सुन के बिल्ली पीछे गई कि उसके बच्चे खा जाऊँ या उसके अंडे खा जाऊँ। तो बिल्ली को भी देखा, कुछ भी नहीं मिला, तो उदास होकर वो भी हाँ अच्छा बाकी अटकता नहीं। ये हंस रहा था ना मुझको, अरे बीच में से आया तो दोस्तों चचा ही उधर का ले है वहीं का भी बिल्ली। बिल्ली। बिल्ली गई, बिल्ली की आवाज़ सुन के कुत्ते का पिल्ला पीछे भागता है बिल्ली के। उसकी आवाज़ सुनी, 5 बज गई, ऊपर से गिलहरी चिल्ला रही है। अम्मा उठ गई, अम्मा ने अपने बच्चे को उठाया, पप्पू को बोला, बेटा पप्पू, तेरे को स्कूल जाना है, मैं पानी भरने जा रही हूँ। 3-4 बार बोला, अम्मा ने पानी की लाइन में लग गए औरतों के, तो वो पानी भरने रुक गए। उनके घर में मिट्टू सब सीख के मिट्टू ने फिर आवाज़ लगाई। पप्पू स्कूल चला गया। जैसे जाने लगा तो बारिश की झिमझिम बारिश हो रही थी। बारिश के अंदर कोयल भी बोली चले, तो कोयल ने फिर आवाज़ लगाई, पानी जोर से गिरे। तो कोयल बोली, पानी इतना जोर से गिरा कि मोर साहब भी नाचने लग गए, मोर भी गाने लग गए। धन्यवाद। उड़ेगी आवाज तो निकलवा उड़ेगी।